दोस्तों नमस्ते। का हाल समाचार? सब ठीक बा ना? कैसन बा? सब ठीक बा, एकदम मस्त चकाचक। तो आज के सोच रहे हैं हम किचन में क्या कर रहे हैं आज। तो आगे का ब्लॉग देखते रहिए और पता चलेगा किचन में हम आज कर क्या रहे हैं। तो और मेरा पहला इससे पहले जो वीडियो डाले थे वो ब्लॉग कैसा लगा आप लोगों ने बताया नहीं। अभी मेरा स्टार्टिंग है तो हमको पता है कि आप लोग कुछ कुछ सोच ही रहे होंगे। कोई नहीं, स्टार्टिंग है, अच्छा बनेगा, धीरे धीरे बनेगा। एक ही बार में कोई पहाड़ पर नहीं चढ़ता है, धीरे धीरे चढ़ता है। हाँ, बस आप लोग देखते रहिए, वीडियो को लाइक करते रहिए, शेयर करते रहिए। जरूर एक दिन और अच्छा बना के दिखाएंगे। हाँ, बहुत अच्छा इन्फॉर्मेशन भी देंगे आपको धीरे धीरे। तो देखिए आप, बारिश बहुत तेज हो रहा है और हम आपको GoPro से दिखा रहे हैं। तो देखिए क्या मस्त मस्त बारिश यार, कितना बड़ा बड़ा दिल्ली में ओला आज पर गिर रहा है। ये देखिए, बारिश तो बहुत तेज हो रहा है। ये देखो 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 देखो, देखो बाबा, कितना बड़ा बड़ा ओला गिरा है आज। देखो दिल्ली में भाई इतना भारी बारिश हो रहा है। कोरोना के ऊपर ओला का खतरा। और जाओ नज़दीक, ये देखो देखो, ये कितना बड़ा बड़ा पत्थर है। भयंकर बारिश हो रहा है इधर, आप देख सकते हैं। हाँ हाँ, तो बारिश तो बाहर हम आपको दिखाई दिए हैं। हाँ, बाहर बारिश हो रहा था, सोचे कि अब अंदर क्या किया जाए। हाँ, थोड़ा सा काम से फुर्सत लेके अब हम सोचे कि थोड़ा सा पकौड़े तलते हैं, पकौड़े और चाय बनाया जाए। हाँ, और देखो इधर पकौड़े बन रहे हैं हमारे। पकौड़े इधर सब कुछ तैयार है। अब पकौड़े और चाय का मज़ा लेते हैं अब थोड़ा देर में। हाँ, फिर बताते हैं और क्या क्या करने वाले हैं आज का। इसी तरह मेरे वीडियो को देखते रहिए, लाइक करते रहिएगा। आलू का पकौड़ी, इधर भी पकौड़ी बन गया हुआ है प्याज का। तो थोड़ा बहुत बन रहा था, हम लोग खा भी रहे थे। तो अभी हम आपको बताते हैं आज का जो ब्लॉग, अच्छी बातें याद आएंगी आपको। तो आज हम किचन में, हम बेसिकली हम अपना खाना खुद ही बनाते हैं, खुद ही खाते हैं। हाँ, तो अब दोस्त लोग भी आते ही रहते हैं, तो हम अपना सब कुछ यही। तो आज अच्छा सोचे कि बारिश हो रहा था तो सोचे कि पकौड़ी बनाते हैं थोड़ा। हाँ, और 2 लोग और भी हैं। हाँ, तो पकौड़ी बनाए, चाय बनाए। हाँ, और हम सब अभी खाए भी हैं। तो आज का ब्लॉग हम शायद आज यहीं पे समाप्त करते हैं।